तो बहुत स्वागत आप सभी का एक बार फिर से खंडवा डिफेंस फैक्ट पर। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं पिनाका रॉकेट सिस्टम को लेकर और स्पेशली इसके हायर रेंज वेरिएंट्स को लेकर, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि पिनाका का रिसेंटली एक परीक्षण किया गया था जो कि इसका लॉन्ग रेंज वाला वेरिएंट था जिसकी मैक्सिमम रेंज 120 किलोमीटर थी। कहने का मतलब अब हमारे रॉकेट सिस्टम 120 किलोमीटर तक की रेंज अचीव कर सकते हैं और वो भी प्रिसीजन के साथ, यानी आप जहां चाहेंगे वहां पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ ये अटैक कर पाएगा। लेकिन हम सभी जानते हैं कि भारत इस समय काफी प्रयासों में लगा हुआ है कि इसकी रेंज बढ़ाकर लगभग 300 किलोमीटर के आसपास कर दी जाए। अगर ऐसा होता है तो ये हमें बड़ा एज दे सकता है, चाइना हो या फिर पाकिस्तान हो, दोनों ही मोर्चों पर। अब इसी को लेकर एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है, तो चलिए अगले कुछ मिनटों में हम लोग डिस्कस कर लें क्या खबर निकल कर आई है। आप बस इसी तरह की वीडियोस के लिए अपने खुद के इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो देखिए, आज से कुछ समय पहले हम लोगों ने खबर में डिस्कस किया था कि IIT मद्रास द्वारा एक रैमजेट सिस्टम तैयार किया गया है जिसे कि हमारी आर्टिलरीज के शेल में इंटीग्रेट किया जाएगा। इससे इसकी रेंज 50 से 60% बढ़ सकती है और साथ ही इसके आधार पर कुछ आर्टिलरीज के परीक्षण भी किए गए थे भारत के द्वारा। यह हमारी आर्टिलरी यूनिट को काफी बड़ा बूस्ट दे सकती है। एक तो ये काफी एक्यूरेट हो जाएंगे और साथ ही उनकी नेचुरल परफॉर्मेंस पर कोई असर पड़े बिना इनकी रेंज दोगुनी हो जाएगी। जहां पर आप आर्टिलरी शेल को अगर 40 किलोमीटर तक दाग सकते हैं तो रैमजेट सिस्टम के आधार पर आप इसे लगभग 60 से 70 किलोमीटर की रेंज पर भी आसानी से टारगेट कर सकते हैं। तो कहने का मतलब ये एक बहुत ही ज्यादा मॉडर्न टेक है और इससे आपकी आर्टिलरी यूनिट काफी ज्यादा पावरफुल हो जाएगी। और सबसे बड़ी बात कि इस तरह का एक्सपेरिमेंट अभी तक दुनिया के किसी अन्य देश ने नहीं किया। ऐसा करने वाला भारत पहला देश बना है। लेकिन बताया ये जा रहा है कि इसी तरह के रैमजेट सिस्टम्स हम हमारे रॉकेट सिस्टम में भी इंटीग्रेट कर सकते हैं। जी हाँ, और मान लीजिए कि वो जो हमारा पिनाका रॉकेट सिस्टम जो कि 120 किलोमीटर का था, जिसका रिसेंटली परीक्षण किया गया था, उसके अंदर अगर हम लोग IIT मद्रास द्वारा तैयार किए गए इसी रैमजेट इंजन को इंटीग्रेट कर देते हैं तो उसकी रेंज भी बढ़कर 120 किलोमीटर से 240 किलोमीटर तक पहुंच जाएगी आसानी से। जी हाँ, इसी क्षेत्र में बताया ये जा रहा है कि काम शुरू हो चुका है और जल्द ही इसका टेस्ट होते हुए भी हमें दिखाई देगा। तो अल्टीमेटली इस प्रोजेक्ट में जो हमारा उद्देश्य है वो ये है कि सॉलिड फ्यूल रॉकेट को आपने रैमजेट प्रोपल्शन सिस्टम से लैस करना है, जिससे कि इसकी सटीकता और साथ ही इसके इम्पैक्ट में किसी भी प्रकार का बदलाव किए हुए आप सीधे इसकी रेंज बढ़ा सकते हैं। तो बताया जा रहा है कि मार्च 2026 तक इसको लेकर परीक्षण शुरू कर दिए जाएंगे और वर्ष 2028 के अंत तक पूरी तरह से ऑपरेशनल भी हो जाएगा। साथ ही रिपोर्ट में आगे ये भी बताया जा रहा है कि इसके इस्तेमाल के बाद जो हमारे 40 किलोमीटर रेंज वाले रॉकेट सिस्टम है इनकी रेंज सडनली 80 किलोमीटर तक पहुंच जाएगी और 120 किलोमीटर रेंज वाले रॉकेट सिस्टम में इंटीग्रेशन के बाद 240 से 250 किलोमीटर के आसपास आराम से इसकी रेंज पहुंच जाएगी बिना कुछ ज्यादा छेड़छाड़ बदलाव किए। अब इसी तरह के रैमजेट इंजन का इस्तेमाल क्रूज मिसाइल्स में भी किया जाता है। तो आप ऐसा समझ लीजिए कि हमारे रॉकेट सिस्टम इसके बाद काफी हद तक क्रूज मिसाइल की तरह तैयार हो जाएंगे और अपनी नेचुरल एक्यूरेसी और इम्पैक्ट में किसी भी प्रकार के बदलाव के बिना आसानी से इसकी रेंज 240 से 250 किलोमीटर के आसपास हो जाएगी। इस पूरे मुद्दे पर और IIT मद्रास के इस नए इन्वेंशन के ऊपर आपका क्या मानना है, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा।